नमस्कार दोस्तों, आज हम लाए एक नया मेडिसिन जो इसका नाम है सिनारेस्ट। इसमें कैम्फोर, क्लोरोथाइमोल, यूकैलिप्टोल, मेंथोल, टेपिनॉल कैप्सूल है। ये 10 टैबलेट है। इसका प्राइस 94 रुपीज़ है। इसमें क्या है, अगर किसी का सर दर्द रहता है, ठीक है, साइनस रहता है, नाक में पानी आता है, ठीक है, साइनस कफ या सर्दी जुखाम वगैरह जो भी रहता है, इसको कैसे लेना है, इसको पानी गर्म करके उसके अंदर ये डालना है, फिर ऊपर से चादर ढक देना है और इसका भाप लेना है। इससे आपका तकलीफ़ कम होगा। थैंक यू।